बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। पाकिस्तान वालों, तैयारी पकड़ लो। आज रात के दौरान कहां पर मज़ीद बारिशों का इम्कान। एक और मानसून बारिशों के नए सिलसिले की पेशंगोई कब से, इसके मुतालिक बड़ी अपडेट लेकर हाज़िर हूँ। साथ में चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और अपने शहर का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट में नाम बताएं। बहुत शुक्रिया। नाजरीन, आज रात के दौरान कहां पर मज़ीद बारिशों का इम्कान। एक और मानसून बारिशों के नए सिलसिले की पेशंगोई कब से, इस रिपोर्ट पर एक नज़र डालते हैं। मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल के मुताबिक मौजूदा मानसून बारिशों का सिस्टम अब मुल्क के जनूबी इलाकों कराची समेत सिंध भर में कमज़ोर पड़ चुका है, लेकिन इस वक्त मज़ीद गरज चमक वाले बादल सिंध के मुख्तलिफ इलाकों, शुमाली बालाई मशरकी पंजाब, शुमाली मशरकी बलोचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में बनने का अमल शुरू है। आज शाम के बाद रात के दौरान मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में मज़ीद तेज़ हवाओं, आंधी, गरज चमक के साथ बारिशों की पेशंगोई। इसी दौरान सिंध के मुख्तलिफ शहरों में थरपारकर, उमरकोट, इस्लामकोट, मिट्टी, बदीन, छाछरो, चिल्हार, डिपिलो, डाली, खिपरो, सांगड़, मीरपुर खास, टिगड़ी, टंडो मोहम्मद खान, टंडो आदम, हैदराबाद, जामशोरो, मटियारी, ठट्टा, नूरियाबाद, खीरथर, कराची, सक्खर, लारकाना में भी बारिश का इम्कान। तमाम बाली, शुमाली मशरकी, वस्ती पंजाब, इस्लामाबाद, रावलपिंडी, मरी, लाहौर, गुजरात, सियालकोट, अटक, चकवाल, तेलंगाना, सरगोदा, गुजरांवाला, झेलम, मुरीदके, नारवाल, फैसलाबाद, मियांवाली, डीजी खान, बखर, लिया, कोटादू, कोई सलेमान में भी बारिश का इम्कान। जबकि खैबर पख्तूनख्वा में पेशावर, कोहाट, हरीपुर, हंगूस, सुवात, चित्राल, एबटाबाद, दीर, डेरा इस्माइल खान, लकी मरवत। जबकि शुमाली मशरकी बलूचिस्तान में बारखान, हरनाई, लोरालई, खुजदार, लसबेला में भी बारिश का इम्कान। एक और बारिशों का नया सिलसिला 3 जुलाई से दाखिल होगा, जिसकी अपडेट हम आपको बाद में देंगे। मज़ीद अपने शहर का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट में नाम बताएं। बहुत शुक्रिया।